हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज के इस वीडियो में जानेंगे खांसी का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। खांसी, इसका इंग्लिश मीनिंग है हैक, रास्प, स्ट्रोक, वीज, कफ, ट्यूसिस। उदाहरण से समझते हैं इसे। उदाहरण, लड़का खांसा और थूका और फिर बात की। यहाँ खांसना का मतलब कब्ड है। सेंटेंस, द बॉय कब्ड एंड स्पटेड एंड देन टॉक। एक और उदाहरण से समझते हैं इसे। उदाहरण, धूल ने उसे बुरी तरह से खांसा दिया। सेंटेंस, द डस्ट मेड हिम कफ वेरी बैडली। इसी के साथ आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।